हेलो दोस्तों, आज मैं फिर से नया ब्लॉग लेके आया हूँ। ये ब्लॉग बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट पे है। ये मेरे स्कूल का प्रोजेक्ट है। सो वी विल मेक टुडे अ बर्ड फूड पिकर। तो देखो, ये है एक बिस्लरी की बोतल को हम लोग को टॉप से कट करना है। फिर हम लोग को उसके ऊपर ग्रीन पेंट करना है। फिर हम लोग को एक पेपर लेके हम लोग को उसको सेमी सर्कल में कट कर लेना है। हम लोग को ऐसे वहाँ पे ग्लू लगा के इसको ट्रायंगल कोन शेप बनाना है। कोन शेप बनाने के बाद हम लोग को उसके जो हम लोग ने काटा था उसके ऊपर लगाना है। फिर हम लोग को वहाँ पे एक होल कर देना है और फिर हम लोग को एक ग्लिटर पेपर से ऐसे बना के उसके ऊपर आई चिपका के बनाना है। इट इज़ वेरी फ्रेंड्स। इफ़ यू वांट